हेलो मिस्टर संतोष, प्लीज पिक अप द कॉल। संतोष जी, किसी ने आपको तहे दिल से याद किया है। आपकी फोन की रिंग बज रही है। मिस्टर संतोष, आप किस काम में व्यस्त हैं? संतोष जी, आपके चाहने वाला का कॉल आया। संतोष जी, कृपया एक नजर अपना फोन पर दीजिए। आप किस काम में व्यस्त हैं? संतोष जी, जल्दी से कॉल उठाइए, नहीं तो कॉल कट जाएगी। मिस्टर संतोष, प्लीज पिक अप द कॉल। प्लीज रिसीव द कॉल। संतोष जी।